ध्यानगिरी में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर केसी भगत। ध्यान करते हैं अक्सर करके हम जब, तो तरह तरह की आवाज़ें हमारे इर्द गिर्द आती हैं और यह आवाज़ें हमको ध्यान करते समय डिस्टर्ब करती हैं। तो एक साधक का प्रश्न है कि ऐसी स्थिति में हम क्या करें। देखिए, आप आंखें तो बंद कर सकते हैं लेकिन कान बंद नहीं कर सकते। कई लोग ईयर प्लग का यूज़ करते हैं लेकिन मैं मना करता हूँ, क्योंकि अगर आप नेचुरली साउंड, जो नेचर ने साउंड बनाया है, या और भी बहुत प्रकार के साउंड जो हैं, जो भी आजू बाजू से आते हैं, इर्द गिर्द से आते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आने दीजिए और उनसे मन को हटाकर आप अपने सांसों पर ध्यान केंद्रित कीजिए, है ना। ये बेहतर होगा। हाँ, एक चीज़ तो है कि साउंड आएगा तो कुछ समय के लिए आप डिस्टर्ब तो होंगे, आपका मन विचलित भी होगा। आंखें बंद करना तो आसान है लेकिन कान को बंद करना संभव नहीं है। तो इसलिए उस समय को, प्राथमिक समय को आप जैसे भी हों ध्यान में टिकाइए। लेकिन एक समय बाद जब आप एक नेचुरली हर समय ध्यान करने के आदी हो जाएंगे, लगातार ध्यान करते रहेंगे, तो आपका मन उन साउंड से हट के आपके अंदर टिक पाएगा। तो बेफिक्र रहिए, आराम से प्राकृतिक आवाज़ों के बीच में बैठ के ध्यान कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप एक बार प्रयास तो कीजिए, संभवतः आप सफल होंगे। और ये सफलता आपको, आपके मन को एकाग्रचित करने के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि ये और भी अलग अलग जगह बहुत काम आने वाली है। तो आप बिल्कुल ध्यान कीजिए और स्वयं को बदलिए। शुभम।